वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। पहला टाइपिंग टेस्ट है बेटा। एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। कंप्यूटर से डाटा रिसीव करते हैं। ठीक है, शाबाश। यस बेटा आप टाइप करना शुरू कर दें। वेरी गुड। यस बेटा स्कोर है 44। इस हिसाब से बेटा आपका स्कोर भी 50 से कम 40 से ऊपर, तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।